दोस्तों क्या आप जानते हैं सबसे महंगा दूध किस जानवर का आता है? वैसे तो दोस्तों दूध देने वाले पशुओं में गाय और भैंस का नाम सबसे पहले आता है और कई लोग भेड़ और बकरियां भी पालते हैं और उनका दूध भी पीते हैं जो काफी अच्छा रहता है। लेकिन दोस्तों एक ऐसा जानवर है जिसका दूध इनसे भी महंगा जाता है। दोस्तों वो जानवर है शेरनी। जी हाँ फ्रेंड्स, जहाँ गाय और भैंस का दूध 60 से 70 रुपए लीटर तक जाता है, वहीं शेरनी का दूध 250 रुपए लीटर तक जाता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि शेरनी का दूध काफी एंटीबायोटिक होता है और कुछ दवाइयाँ बनाने में भी काम में आता है। चलिए दोस्तों, ये तो आपको पता चल ही गया, लेकिन कमेंट सेक्शन में इतना जरूर बताना कि आपके एरिया में किस पशु का दूध सबसे महंगा जाता है। और फ्रेंड्स, हर दिन कुछ नया सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।